नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे रेक्सकोफ डीएक्स कफ सिरप का। ये ड्राई कफ सिरप है जो बेसिकली ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी जिन लोगों को आती है ड्राई कफ की वजह से, उसके लिए यूज़ होता है ये रेक्सकोफ डीएक्स कफ सिरप है। ठीक है, तो दोस्तों हम देखते हैं ये किस तरह से काम करता है। तो इसमें जो दवाई है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन है और क्लोरफेनिरामाइन है। तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन क्या करता है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हमारे दिमाग में कफ सेंटर रहता है, वो उसकी वजह से हमें कफ प्रोड्यूस होता है गले में और उसकी वजह से खांसी आने लगती है। ठीक है, तो ये कफ सेंटर की एक्टिविटी की वजह से ही खांसी आती है। तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन उस कफ सेंटर की एक्टिविटी को बंद कर देता है, उसे ब्लॉक कर देता है कफ सेंटर को। तो उसकी वजह से हमें जो खांसी आ रही थी वो खांसी नहीं आती है। ठीक है, और उसके अलावा जो दूसरा कंटेंट है वो है क्लोरफेनिरामाइन। क्लोरफेनिरामाइन एंटी एलर्जिक ड्रग है, यानी एंटी हिस्टामिनिक ड्रग है। हमारे बॉडी में जब भी हिस्टामिन बनता है तो उसकी वजह से हमें खांसी आती है, नाक में से पानी निकलता है, आंखों में से पानी निकलता है, वाटरी आइज होती है। तो ये क्लोरफेनिरामाइन है वो हिस्टामिन को ब्लॉक करते हैं, उसके एक्शन को ब्लॉक करते हैं। उसकी वजह से हमें जो सर्दी में नाकों में से या फिर आँख में से पानी आता है या फिर स्नीजिंग होती है वो बिल्कुल नहीं होती है। ठीक है, तो इस तरह से ये दोनों दवाई हमारे सर्दी और ड्राई कफ यानी कि खांसी में यूज़ होता है, उसे बंद कर देता है, उसे कम कर देता है। ठीक है, और अब हम इसके डोज की बात करें तो जो 10 साल से ऊपर के लड़के हैं उसको ये 10 ml तीनों टाइम खाने के बाद देना है, और जो बच्चे हैं या 5 से 6 साल के बच्चे उसको 5 ml तीनों टाइम खाने के बाद देना है। और जो 3 से 4 साल के लड़के हैं तो उसको आप ये इससे भी दे सकते हैं, उसको आपको 2.5 से 3 ml देना है तीनों टाइम। ठीक है, खाने के बाद इसे देना है। तो इस तरह से आप ये रेक्सकोफ डीएक्स कफ सिरप ले सकते हैं। और ये मैं बात करें तो ये सिप्ला कंपनी बनाता है। सिप्ला बहुत ही जानी मानी पहचानी कंपनी है और उसकी और रेप्यूटेड कंपनी है, काफ़ी उसकी प्रोडक्ट काफ़ी अच्छी रहती है। और रेक्सकोफ डीएक्स सिरप इसकी प्राइस है 111 रुपये और ये 100 ml के पैक में अवेलेबल रहता है। ठीक है, अगर आप इसे जेनरिक स्टोर से परचेस करते हैं तो हो सकता है आपको ये 50 या 60 रुपये में मिल जाए, क्योंकि ये जेनरिक स्टोर पे भी अवेलेबल रहती है रेक्सकोफ डीएक्स सिरप सूखी खांसी के लिए। ठीक है, अब हम इसकी साइड इफेक्ट की बात करें तो इसकी वजह से आपको नाusea, वॉमिटिंग हो सकता है, या फिर हेडेक हो सकता है, सिरदर्द हो सकता है, या फिर लॉस ऑफ एपेटाइट, यानी कुछ दिनों के लिए आपको भूख कम लगती है। जब भी आप ये दवाई ले रहे हो तो मान के चलो कि उस दिनों में आपको भूख कम लगेगा। ये इसके माइनर से साइड इफेक्ट है। ठीक है, तो दोस्तों ये था रिव्यू रेक्सकोफ कफ डीएक्स कफ सिरप का, ड्राई कफ सिरप का। ठीक है, तो ये है बेस्ट ड्राई कफ सिरप। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है उसे जोर से दबा दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।